एक गांव में एक शांत स्वभाव की गाय रहती थी। वह हर दिन खेतों में जाती, घास चरती वह रोज और घास अपने खाती मालिक के और लिए अपने दूध मालिक को देती। दूध देती उसी थी। गांव में एक पेड़ पर एक एक चंचल समय कबूतर कबूतर रहता था, पेड़ पर जो बैठा हर था। समय आसमान में उड़ता और दुनिया के नए नए नज़ारे देखता। और एक दिन गांव में जब सूखा पड़ पानी गया। अकाल पड़ गया, खेत में जंगल सूख सूखे गए, फिर चारा और पानी तालाब में का आने पानी भी लगी। घटने लगा। बलजीत और गोलू चिंतित हो गए। अब कैसे दोनों गांव की देखभाल इसलिए करेंगे। कबूतर दोनों भाई लगे गोलू ने चर्चा देखा करने लगे। कि बलजीत परेशान है, तो वह कम चारा खिलाने लगा ताकि मालिक को परेशानी ना हो। वह दोनों लोग काम करने लगे।